डॉक्टर वीरेंद्र आपका स्वागत करता हूं वीरेंद्र आयुर्वेदा चैनल पर। मैं आपको आज एक जोक बतला रहा हूं। काश यानी खांसी का। काली मिर्च जो है 10 ग्राम ले लीजिए, पिपली जो है 6 ग्राम ले लीजिए, यवछार जो है 6 ग्राम ले लीजिए, अनार का छिलका जो है आप 40 ग्राम ले लीजिए, गुड़ जो है 80 ग्राम ले लीजिए और आप जो है सभी को चूर्ण बनाकर और गुड़ को एक में फेंटकर पूरा ऐसा रगड़े कि सब जो औषधि जो है आपको एक में मिल जाए और एक में मिलने के बाद खूब रगड़े, खूब उसको मर्दन करें और उसके बाद चना के बराबर आप गोली बना लीजिए और गोली बनाने के बाद छाया में उसको सूखने के लिए रख दीजिए। उसके बाद जो है एक शीशे के पात्र में सुरक्षित उसको रख दीजिए और इसको मुंह में लेकर चूसते रहिए 3-3 घंटा पर। 3-3 घंटा पर एक एक गोली मुंह में लेकर चूसने से भयंकर आपको खांसी जो है सदा के लिए समाप्त हो जाता है। और यह एक बार पुनः मैं दोहरा दे रहा हूँ। काली मिर्च ले लीजिए 10 ग्राम, पिपली ले लीजिए 6 ग्राम, यवछार ले लीजिए 6 ग्राम, अनार का छिलका ले लीजिए आप 40 ग्राम और गुड़ ले लीजिए 80 ग्राम। सभी को चूर्ण बनाकर एक में पूरा मर्दन करके उसको गोली बनाकर एक एक गोली मुंह में रखकर चूसते रहने से खांसी जो है सदा के लिए समाप्त हो जाता है। और 3-3 घंटे पर एक एक गोली मुंह में रखकर उसको चूसते रहिए, चाहे जितना पुराना खांसी क्यों न हो सदा के लिए समाप्त हो जाता है। और इस वीडियो देखने के लिए मैं आपको धन्यवाद दे रहा हूँ। जय धन्वंतरी जय।